Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. Hi guys, welcome back to my channel. Welcome back to yet another video. I hope you all are doing fine, and this is gonna be a very chill session with me. It is a very very random vlog. I haven't planned exactly what I'll do today or like anything specific for this video, but I just wanted to start my camera and do something because bahut zyada time ho gaya that I really haven't shot anything. Like I guess it's about 3 to 4 weeks now ki maine kuch bhi shoot nahi kiya hai, and I was feeling so damn weird about it, but like a lot has been going on, so I was not able to you know, shoot or do anything for that matter. And like I'm gonna share all of that stuff with you in today's video, because mujhe waise bhi bahut sare requests aate hain ki aap vlog nahi banate ho, vlog karo, we want more vlogs. But my life is very very boring. ऐसा कुछ happening मेरी life में होता नहीं है कि मैं vlog में share करूँ. But मैंने आज सोचा कि let me just turn on my camera and show you guys around like what is actually happening in my life, in my head and all that thing. So yeah, अभी 9:30 के करीब बज रहे हैं, and मैंने I've taken a bath and पूजा वूजा कर ली है. So now I'm gonna start my day with some soaked nuts. तो रोज सुबह मम्मी यही देती है हम लोगों को खाने के लिए, तो आई एम गोना हैव दैट. और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो यू नो द ड्रिल, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू दिस चैनल. ऑल राइट ऑल, सो अभी मैं अपना स्किन केयर करूंगी, एंड आई थॉट टू जस्ट सिट डाउन हियर डूइंग माई स्किन केयर एंड चैट अ लिटिल विद यू गाइज. तो मेनली स्किन केयर में मॉर्निंग टाइम में what I have been doing is I incorporate a lot of products with vitamin C in it. Like I use my under cream with vitamin C, I use moisturizer that is vitamin C. So my skin journey has been going really really well, I think, touch wood, but that is the only thing that is going like in a upward direction at the moment. Ab dekh sakte ho, I don't have any active acne at the moment. Abhi I think I am due with my periods in a day or two, to uski wajah se I was getting a pimple here. But what I do now is rather than focusing on aftercare of my acne and pimple, I try to prevent it as much as possible. So like I do a lot of research when it comes to skincare, and I'm always like searching for ingredients mainly jisse ki meri acne ho hi na, and whatever the bacteria and germs that are causing acne wo hi you know base root cause hi aap khatam kar do, acne hoga hi nahi, to baad mein itna stress lene ki need nahi padegi. So that is what I focus mainly on when it comes to my skincare these days. And also other than skin care भी बहुत सारे you know reasons होते हैं. मैं हमेशा बोलती हूँ कि आपके acne सिर्फ makeup या skin care से related नहीं होते, ना तो होना और ना तो उनका ख़त्म होना, दोनों में ही और भी बहुत सारे factors आपके you know work करते हैं. तो ऐसा नहीं है कि मेरी acne journey सिर्फ मेरे skin care products की वजह से इतनी successful रही है, not at all. मैंने बहुत सारे lifestyle changes भी किए हैं जिसकी वजह से मेरी acne पे काफ़ी ज़्यादा फ़र्क पड़ा है. सो मैंने शायद इसके ऊपर एक वीडियो भी बनाई थी, तो मैं आई बटन में लिंक कर दूंगी, आप उसे चेकआउट करना. सो यू नो दीज लिटिल थिंग्स दैट यू चेंज इन योर lifestyle इन जनरल आपकी स्किन पे रिफ्लेक्ट करता है, बिकॉज योर स्किन इज नथिंग बट वॉट यू आर फ्रॉम इनसाइड. आई एम ट्रांजिशनिंग इन टू अ मॉर्निंग पर्सन. इफ यू फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम यू माइट बी नोइंग दैट. तो चाहे दुनिया इधर की उधर हो जाए, आई वेक अप एट 5 in the morning. सुबह जल्दी उठ जाओ ना तो रात में खुद ही अपने आप नींद आ जाती है. पहले क्या होता था, रात में नींद भी नहीं आती थी, अभी इतनी जल्दी सुबह उठ जाओ तो बॉडी को यू नो इट नीड्स रेस्ट, तो नींद आ ही जाती है. सो ऑल दीज थिंग्स हैव बीन प्लेइंग यू नो अ वेरी वाइटल रोल इन माई स्किन केयर जर्नी.
बट या आई एम रियली रियली हैप्पी विद माई स्किन एट द मोमेंट, टचवुड. तो पहले मुझे डर लगता था एक्टिव यूज करने में, बिकॉज यू नो नहीं यूज किया था कभी, तो फर्स्ट टाइम सबको ही थोड़ा सा रहता है कि कहीं इसके वजह से स्किन और ना खराब हो जाए. बट देन यू नो इंट्रोड्यूसिंग एक्टिव इन माई स्किन केयर इज समथिंग दैट ऑल्सो हैज हेल्प मी अ लॉट. तो या अगर आपने एक्टिव इन्ग्रीडियंट स्टार्ट नहीं किया है, यू कैन स्टार्ट विद समथिंग एज बेसिक एज यू नो विटामिन सी. उसके ऊपर तो मैंने एक पूरी वीडियो बना रखी है, मैं अगेन उसको भी लिंक कर दूंगी, आप चेक कर सकते हो. एंड ऑल्सो वन थिंग दैट हैज बीन रियली रियली हेल्पिंग मी इज अप्लाइंग एंड री अप्लाइंग सनस्क्रीन. तो पहले कभी कभी मैं स्किप कर देती थी सनस्क्रीन अगर मैं घर पे ही हूँ तो, बट अभी चाहे मैं घर पे हूँ चाहे बाहर हूँ, आई अप्लाई अ लॉट ऑफ सनस्क्रीन ऑन माई फेस एंड आफ्टर लाइक 3 to 4 hours आई री अप्लाई माई सनस्क्रीन. सो या दैट इज प्री मच द स्किन केयर रूटीन दैट आई एम फॉलोइंग. बात करते करते लिप बाम पूरे फेस भी लगा दिया मैंने, बट या नेवर माइंड. सो माई स्किन केयर इज ऑल डन एंड यू कैन सी द ग्लो. आई एम लविंग माई स्किन एंड द ग्लो आफ्टर स्किन केयर, लाइक ऑल सेट फॉर द डे. आई एम नॉट डूइंग मच फॉर माई हेयर, आई जस्ट लाइक टू टाई इट अप इन अ बन, क्योंकि मेरे बस की नहीं है ऐसा ज़्यादा हेयर स्टाइल वगैरह करना. एंड आई डोंट नो इफ आई एम गोना शूट एनी थिंग टूडे, बट आई डू हैव अ कपल ऑफ थिंग्स दैट आई नीड टू फिगर आउट. सो या लेट्स गो. पहले क्या होता था ना, आई यूज टू रीड लॉट ऑफ बुक्स. अभी आजकल मुझे टाइम नहीं मिल रहा था, बट अब मैं सुबह जल्दी उठ जाती हूँ एंड जैसे 8:30-9 बजे तक तो सारा मेरा काम हो जाता है जो भी मुझे करना रहता है सुबह. तो मेरे पास थोड़ा टाइम होता है तो मैं आधा एक घंटा ना बुक पढ़ती हूँ. तो करेंटली जो बुक मैं पढ़ रही हूँ इट इज़ दिस वन, दिस इज़ भगवद गीता. तो मैंने ये स्टार्ट किया है बिकॉज आई यू नो आई जस्ट वॉन्टेड टू गिव इट अ रीड सिंस अ वेरी वेरी लॉन्ग टाइम, बट फॉर सम रीजन और द अदर आई इट जस्ट केप्ट गेटिंग डिलेड. तो अभी मैंने कुछ टाइम से स्टार्ट किया है. तो प्योर हिंदी में आधे वर्ड्स तो पढ़ा ही नहीं जाता है, तो बहुत ज़्यादा धीरे धीरे पढ़ना पड़ता है. सो या आई जस्ट टेक आउट लाइक अबाउट 30 मिनट्स और उसमें मुझसे जितना पढ़ा जाता है मैं वो पढ़ती हूँ. एंड या इट इज़ रियली गुड, इट हैज़ a really good information about life and a lot of life lessons that I am finding really really, I won't say helpful, but I think they are very very informative. And yeah, you should give it a read if you can. So yeah, I'll just read it now and I'll see you in a bit. तो अभी मैंने बुक रीडिंग करा थोड़ी देर एंड देन आई ऑल्सो हैड माई ब्रेकफास्ट. अभी मुझे थोड़ा सा ऑफिस का काम है सो आई विल फिनिश दैट. आई थिंक इट हैज़ बीन 2 to 3 weeks दैट आई हैवन बीन पोस्टिंग लॉन्ग फॉर्मेट वीडियोज, बट आई एम स्टिल पोस्टिंग शॉर्ट्स एवरी डे. बट ऐसा हो रहा है कि पिछले एक महीने से ना मैंने कुछ शूट नहीं किया है, तो जितना मेरे पास प्री फिल्म कॉन्टेंट था ना वो मैं ऑलरेडी पोस्ट कर चुकी हूँ. एंड नाउ आई हैव नथिंग टू पोस्ट एंड नो मोटिवेशन टू शूट एज वेल. तो शॉर्ट्स अभी मेरे पास प्री फिल्म रखे हुए हैं तो मैं वही पोस्ट कर रही हूँ. दिस आर नथिंग न्यू, आई जस्ट शॉट वन डे आई रिमेंबर बिकॉज देर वॉज अ डेड लाइन एंड आई हैड टू सबमिट डिलीवरेबल्स ऑन दैट सेम डे. सो आई शॉट एडिटेड एंड सेंट. तो ऐसा हो रहा है कि आई एम लैकिंग मोटिवेशन. ऐसा इसी सेम टाइम पर लास्ट ईयर भी हुआ था मेरे साथ, ऑगस्ट के अराउंड आई वॉज कम्प्लीटली आउट ऑफ मोटिवेशन और मेरा बिल्कुल मन नहीं कर रहा था शूट करने का. सो आई टोल्ड माई सेल्फ दैट लेट्स टेक अ ब्रेक, रेजुविनेट आवर सेल्फ एंड उसके बाद आई जस्ट स्टार्ट वर्किंग अगेन. बट क्या हुआ ना, वो ब्रेक लिया एंड देन आई जस्ट स्टेड ऑन दैट ब्रेक फॉर आई थिंक 4-5 months और बहुत टाइम मैंने कुछ भी पोस्ट नहीं किया था. सो दिस टाइम आई हैव प्लान नॉट टू टेल माई सेल्फ, क्योंकि मैं सबकॉन्शियसली भी ये नहीं सोचना चाहती दैट आई एम ऑन अ ब्रेक एंड आई डोंट हैव टू वर्क. सो अभी ऑल दो आई एम नॉट वर्किंग बट स्टिल लाइक आई हैव दिस कॉन्स्टेंट थिंग इन साइड माई हेड दैट यू नो यू हैव टू वर्क टुमारो. तो वो ऐसे जाते जा रहे हैं. बट देन आई एम स्टिल पोस्टिंग शॉर्ट्स, अभी लॉन्ग कॉन्टेंट वीडियो नहीं पोस्ट कर रही हूँ, बट आई एम स्टिल यू नो ऑनलाइन. ऐसा नहीं है दैट आई एम ऑन अ ब्रेक और समथिंग, बट आई जस्ट एम टेकिंग इट स्लो, ऐसा बोल सकते हैं. सो ऐसा इसलिए भी हो रहा है मुझे ऐसा लगता है बिकॉज माइंड ब्लॉक नहीं है अभी, क्योंकि आई डू हैव अ लॉट ऑफ कॉन्टेंट आइडियाज. लास्ट टाइम भी ना इस टाइम पे जैसे बहुत सारे फेस्टिविटीज होते हैं तो काफ़ी कुछ प्लान किया था लास्ट टाइम बट वो एग्जीक्यूट नहीं कर पाई. तो उसमें से काफ़ी कुछ अभी भी रिलेटेबल है. सो आई हैव दोज आइडियाज, देन आई हैव अ फ्यू न्यू आइडियाज ऑल्सो.
बट वही है कि एग्जीक्यूट नहीं हो पा रहा है फॉर अ लॉट ऑफ रीजंस. वन रीजन मेनली बीइंग द स्पेस. लाइक आई थिंक आई एम फीलिंग दैट यू नो आई एम लैकिंग स्पेस. लाइक बोथ इधर रूम में भी स्पेस कम है एंड वैसे भी स्पेस कम है बिकॉज लाइक आई हैव बीन श्योर इन दिस पर्टिकुलर रूम फॉर 3 years नाउ एंड आई एम नॉट गोइंग आउट. आई एम नॉट डूइंग एनीथिंग एक्साइटिंग इन लाइफ. आई एम जस्ट स्टेइंग इन दिस रूम 3 साल से. आई हैव बीन वर्किंग हियर. दिस इज माई ऑफिस स्पेस. दिस इज माई स्टूडियो. दिस इज माई वेयर आई शूट. दिस इज वेयर आई एडिट. दिस इज वेयर आई ईट. दिस इज वेयर आई डू यू नो ऑलमोस्ट एवरी डैम थिंग. सो आई एम जस्ट पिस्ड ऑफ मेंटली एंड आई जस्ट वॉन्ट अ चेंज सम हाउ. तो लास्ट टाइम तो इस टाइम पर आई रिमेंबर वी वो गेटिंग आवर हाउस रीपेंटेड एंड यू नो आई चेंज द एंटायर कलर टू दिस रूम एंड दैट got me a little motivated. I just need change in my life constantly and now obviously I cannot get my room painted every year. That's not something that's possible. So abhi I need to change something or the other because I am just not able to shoot and also because my room is very very small. Mera chota sa room hai and then I have a bed in the center of the room. Us bed ke around I just have enough space to walk and not do anything else. तो जैसे ना कभी मुझसे ये पूछते रहा सेटअप के लिए कि आप कैसे शूट करते हो कितनी लाइट्स यूज करते हो. मैं एक लाइट भी बहुत मुश्किल से अपने रूम में फिट करती हूँ. तो ऑल दैट थिंग कंबाइंडली इज जस्ट कॉजिंग अ लॉट ऑफ प्रेशर ह्योर. एंड ऑल्सो मेरे कैमरा मैं DSLR से शूट करती हूँ तो उसमें ना बहुत सारे सेटिंग्स हैं जिसमें से आधे सेटिंग्स के बारे में तो मुझे पता ही नहीं है. एंड आई एम नॉट गेटिंग टाइम कि मैं देखूँ उसके सेटिंग्स को कि क्या होता है किससे क्या होता है. देन आई एम वॉचिंग वीडियोज बट आधे वीडियोज आर नॉट रिलेटेबल. आई एम नॉट गेटिंग वॉट एग्जैक्टली आई एम लुकिंग आउट फॉर एंड आई डोंट नो एनी वन जो कि मतलब इसे कैमरा सेटिंग्स में एक्सपर्टीज हो जिसकी. सो आई डोंट नो. आई एम जस्ट ट्राइंग टू फिगर इट आउट. तो कभी कभी तो मेरा वाइट बैलेंस एकदम कम्प्लीटली ऑफ चले जाता है. वीडियो की लाइटिंग बहुत ही अजीब सी हो जाती है. सो अभी ना कुछ टाइम पहले आई वॉज इवन प्लानिंग टू इन्वेस्ट इन अ व्लॉगिंग कैमरा बट फिर मैंने सोचा कि इट वुड बी यू नो मेजर इन्वेस्टमेंट. बहुत ज़्यादा उसमें पैसे लगेंगे एंड आई वॉज नॉट श्योर इफ आई कुड व्लॉग. क्योंकि तो व्लॉग करने में क्या होता है ना मेरे दिमाग में अगर पता है कि मुझे व्लॉग करना है ना तो मुझे वैसे ही एंग्जाइटी होने लग जाती है. और उसके ऊपर से जैसे मेरे फैमिली मेम्बर्स हैं घर में सो कॉन्स्टेंटली मुझे ऐसा लगता है मम्मी देख रही है मम्मी देख रही है मम्मी देख रही है. तो आई एम नॉट एबल टू व्लॉग. आई डोंट नो वट इज़ इट विद मी बट आई एम ट्राइंग टू व्लॉग एंड प्रॉबेबली थोड़े टाइम करूँगी तो आई गेट यूज टू दिस ऑल्सो. सो या दैट्स प्रिटी मच द अपडेट एंड अबाउट द चेंज दैट आई वॉज टॉकिंग अबाउट. बिकॉज आई कैन नॉट चेंज द कलर ऑफ दिस रूम बट मेनली ना मेरा रूम बहुत ज़्यादा ऐसे मतलब एम्प्टी सा है. आई डोंट हैव मच गोइंग ऑन हियर इन माई रूम. आई जस्ट शो यू माई रूम. ये मेरी मम्मी हाई बोल दो. दिस इज द एंट्रेंस टू माई रूम. जैसे ही हम इधर से एंटर करते हैं सो दिस इज माई रूम. अभी जैसे एंटर करते ही राइट हैंड साइड पे वी हैव दिस टीवी कैबिनेट एंड हियर इज वेयर आई कीप ऑल माई बुक्स एंड हियर इज वेयर आई कीप माई PR जिनका वीडियो अभी बना नहीं हुआ है. एंड हियर आई हैव लाइक माई रैंडम स्टफ. यहाँ पे मेरा लैपटॉप्स एंड टेक्निकल गियर है. यहाँ पे सम रैंडम स्टफ जिनकी और कहीं जगह नहीं थी. हियर माई हेयर टूल्स. देन दिस इज द ड्रॉअर वेयर एंड आई कीप ऑल माई स्किन केयर. दिस इज द ड्रॉअर वेयर आई कीप इन माई रैंडम यू नो मिसलेनियस प्रोडक्ट्स फ्रेग्रेंसेज माई पीरियड केयर माई हेयर केयर बॉडी केयर एवरीथिंग. एंड दिस इज अ ड्रॉअर दैट हैज कम्प्लीटली बिजार थिंग्स सो आई वॉन्ट ओपन इट. देन दिस इज द अलमीरा दैट आई हैव. सो दिस इज वेयर इन आई कीप ऑल माई स्टफ. दिस इज वेयर आई कीप माई यू नो ट्राईपॉड्स माई रिंग लाइट्स एंड एवरीथिंग माई बैकड्रॉप्स. सो एवरीथिंग गोज इन साइड दिस कबर्ड इट्सेल्फ. देन यहाँ से इधर मुड़ते हैं. सो वी हैव दिस साइड टेबल. वी हैव दिस बेड. वी हैव दैट साइड टेबल. And this is what I was talking about. All the walls are absolutely empty. We haven't done anything to it yet. And this is the balcony. So this is the only place where I get natural light from. So this is basically my room. पहले तो इसमें जैसे blue color था ना तो थोड़ा वो बहुत ज़्यादा loud bold color था. But अभी बहुत basic सा मैंने beige color का room करा दिया है ना. So it is very very plain. तो अभी मैं चाह रही हूँ कि I put some more elements. Change the setting of this room so that I get a little bit more space.
एंड ऑल्सो सो दैट आई यू नो गेट अ ब्यूटिफुल बैकड्रॉप. मुझे वो जो पर्पल और पिंक कलर का मैं बैकड्रॉप करती हूँ ना लाइट से, मुझे वो अच्छा नहीं लगता. ऑल्दो मुझे उस पर काफ़ी ज़्यादा कॉमेंट्स आते हैं कि आपका बैकग्राउंड बहुत अच्छा है, मुझे अच्छा नहीं लगता है. रील वगैरह पे तो फिर भी ठीक है, बट लॉन्ग फॉर्मेट यूट्यूब वीडियोज़ के लिए मुझे वो बैकड्रॉप बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है. बट दैट इज़ द ओनली थिंग दैट आई कैन डू एट द मोमेंट, तो मैं उसी से काम चला रही हूँ. बट आई एम प्लानिंग टू डू समथिंग एल्स टू माई रूम. सो सबसे पहले तो हम रूम की सेटिंग चेंज करेंगे. एंड एज इन व्हेन आई यू नो गिव दिस रूम अ मेकओवर, आई विल व्लॉग एवरीथिंग. पॉसिबली आई विल ट्राई टू एंड आई विल शो यू गाइज एवरीथिंग कि मैं कौन सी चीज़ कहाँ से ला रही हूँ, क्या मेरे दिमाग में आइडियाज़ हैं एंड एवरीथिंग. अभी तो आई एम स्टिल फिगरिंग आउट व्हाट एग्जैक्टली आई वॉन्ट माई एस्थेटिक टू बी, और देखते हैं कि क्या होता है. अभी तो फिलहाल आई एम यू नो गोना चेंज द सेटिंग. सेटिंग चेंज में मैंने क्या सोचा है कि आई एम गोना you know take that side table, put it on top of this side table, shift the bed to the corner. और उससे क्या होगा कि बेड एकदम रूम के कॉर्नर में चले जाएगा और जितना स्पेस वहां पे है और जितना स्पेस यहाँ पे है, ये दोनों मिक्स हो गया ना, मुझे यहाँ पे ज्यादा स्पेस मिल जाएगा. बेसिक मैं कितना काम करती हूँ करके दिखा रही है, पर काम कुछ करती नहीं है. ये कौन कर रहा है? पहली बार काम हो रहा है. एक दो टाइल तो टूटेंगी आज. इतना बड़ा बट हिल भी नहीं रहा मुझे. आ जल्दी. सो दिस इज वॉट आई मेंट. मैंने ये दीवार पे एकदम बेड यू नो एकदम दीवार पे ज्वाइन कर दिया है एंड नाउ दिस मच स्पेस आई हैव इट हियर. सेटअप में मुझे यू नो आई समटाइम्स नीड मोर स्पेस. कभी कभी मन करता है कि शूट करूँ नेचुरल लाइट पे सिटिंग डाउन एंड एवरीथिंग. तो अभी आई हैव मोर स्पेस हियर. दिस सेटिंग इज मोर अप्रोप्रिएट आई फील लाइक. तो अभी मैंने ये कर लिया है बट I don't know how my brother's gonna react. He doesn't like all this, you know, changes. But I need change constantly. I cannot be in the same kind of a setting for a very long time. I just get bored. And अभी ये हुआ है. अभी तो पूरा रूम फैल गया है. I need to fix it up. And बाहर इतना अच्छा मौसम हो रहा है. Just look at it. I think बारिश आने वाली है. I think बारिश आ चुकी है. And it is ब्यूटिफुल. मस्त मौसम हो रहा है, ठंडा ठंडा. एंड आई ऑल्सो नीड टू हैव लंच. मुझे भूख लग गई है बट अभी ना 12 भी नहीं बजे हैं. एंड ऑल्सो 1:30 पे मेरा ऑफिस स्टार्ट हो जाएगा. सो बिफोर दैट आई नीड टू क्लियर ऑल ऑफ दिस अप. सो दैट इज व्हाट आई एम गोना डू नाउ. Hey, I got something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain. But hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling. I'll keep doubling, you keep bluffing. Okay, excuse me, I look very, very bizarre at the moment. But it is just because you saw the amount of work that we just did. And I don't know why my phone is not focusing. Okay, I think better. Okay, yeah. So, I'm tired. And a glass of ice water is all I need after doing such immense work. Perfect. So yeah, this is the cue for you to have a glass of water and stay hydrated. This exact thing that I'm doing at the moment is what I missed the most about this setting. अभी मेरे पास यहाँ पे इतना स्पेस है that it is enough कि मैं इधर अपना कैमरा लगा के I can sit down and talk to you guys. या फिर इफ आई वॉन्ट आई कैन सिट हियर एंजॉय द नेचर. सो आई जस्ट हैव दिस एरिया टू माई सेल्फ नाउ टू कैजुअली हैंग अराउंड. सो आई जस्ट लाइक द यू नो हैविंग स्पेस इन द रूम एंड नाउ द सेटिंग इज मेकिंग द रूम लुक मोर स्पेशियस. सो आई लव इट. पहले ना मैं इतना ज़्यादा नेचुरल लाइट में शूट नहीं कर पाती थी बिकॉज ये जहाँ पर मैं बैठ के शूट करती हूँ उसके जस्ट सामने जो मेरा विंडो है, मतलब विंडो नहीं ग्लास डोर है, इस पर हमने एक फिल्म लगवा दी है. इस प्रिंटेड फिल्म है तो
सनलाइट अंदर नहीं आती है, तो अभी इधर पे बैठ के ना यहाँ से सनलाइट आ सकती है. सो इफ आई वॉन्ट आई कैन इवन शूट इन नेचुरल लाइट. सो लाइक अब देखते हैं, ये सेटिंग तो ठीक हो गई है एंड आई एम लाइकिंग इट दिस वे, बट नाउ आई नीड टू फिगर आउट व्हाट आई वांट टू डू इन दैट वॉल, व्हाट आई वांट टू डू इन दिस वॉल. देर आर अ फ्यू थिंग्स दैट आई नो आई वांट टू डू. वन थिंग फॉर श्योर इज गेटिंग अ मिरर इन दिस रूम. नाउ आई डोंट नो वेयर आई एम गोइंग टू पुट दैट मिरर. सो गाइज, दिस वॉज ऑल फॉर टूडेज वीडियो. ये था मेरे रूम मेकओवर का पार्ट वन. आगे भी पार्ट्स आएंगे एंड आई एम गोइंग टू शेयर एवरीथिंग दैट आई एम डूइंग टू माई रूम इन द व्लॉग्स. सो स्टे ट्यून्ड फॉर दोज. आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया हो. लेट मी नो इन द कॉमेंट बॉक्स बिलो. आई लुक वेरी वेरी होमलेस एट द मोमेंट, बट आई जस्ट गॉट वे टू बिजी विथ माई ऑफिस एंड एवरीथिंग आफ्टर आई डिड ऑल दैट सफाई एंड एवरीथिंग. तो अभी जाके मुझे याद आया कि आई हैव टू एंड द ब्लॉग. सो या दैट्स वॉट आई एम डूइंग. ऑल्सो आई वॉन्ट यू गाइज टू लेट मी नो इन द कॉमेंट बॉक्स बिलो इफ यू हैव एनी आइडियाज और सजेशंस फॉर मी टू यू नो रीडेकोरेट माई रूम, लाइक फॉर एनी वॉल. इफ यू हैव एनी आइडियाज, यू नो एनीथिंग फॉर दैट मैटर, जस्ट ड्रॉप देम इन द कॉमेंट बॉक्स बिलो. इट इज़ गोना बी वेरी वेरी हेल्पफुल, क्योंकि मेरे दिमाग में अभी कम से कम 2000 आइडियाज़ हैं और मुझे पता नहीं कि एग्जैक्टली वॉट आई वॉन्ट टू डू. सो इट विल बी वेरी हेल्पफुल अगर आप लोग नीचे कॉमेंट्स में अपने सजेशंस लिखोगे, बिकॉज आफ्टर ऑल इट इज ऑल फॉर यू गाइज, राइट? सो या विद दिस आई एंड टुडेज वीडियो. You know the drill, like, share and subscribe this video, and yes, hit the notification bell right next to the subscribe button so that you get notified every time I post a new video. I'll try to be consistent this time again, and just keep supporting me the way you have, and show a lot of love to my videos, and let me know in the comments below if you want me to change anything, if you want me to make a video about anything. Yeah, so with all that said, I'll see you super super soon in my next video. Till then, stay safe, stay healthy. Bye bye.